सुनाऊंगी एक चिड़िया की कहानी जो थी बहुत ही चतुर और सयानी। एक चिड़िया अनेक चिड़िया, चू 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 करती उड़ती चिड़िया। एक चिड़िया अनेक चिड़िया, बादलों को छूती सयानी चिड़िया। दाना चुगने बैठी चिड़िया। फिर एक दिन जंगल में चिड़ियों का शिकारी घुस आया था और चिड़ियों को पता न था शिकारियों ने जाल बिछाया था। ओए माँ, फिर क्या हुआ? चिड़िया पकड़ी गई क्या? हिम्मत से जो जुड़ जाए तो मिलजुल के कर काम करे तो कोई काम भी मुश्किल ना हो, कोई काम भी मुश्किल ना हो। 1 2 3 चतुर चिड़िया सयानी चिड़िया, साथ मिलकर जाल उठाकर उड़ गई चिड़िया। फुर्र। दूर कहीं जंगल में चिड़ियों के दोस्त चूहे रहते थे और उन्होंने चिड़ियों का जाल कुतर डाला। तो देखा तुमने, जब सब साथ मिल जाए तो कितना मजा आता है। एक चिड़िया अनेक चिड़िया, चू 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 करती उड़ती चिड़िया। एक चिड़िया अनेक चिड़िया, फुर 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 करके उड़ गई चिड़िया। कितने अच्छे हैं सबके घर, पर मेरा घर सबसे सुंदर। कितने अच्छे हैं सबके घर, पर मेरा घर सबसे सुंदर। तुम्हें बताऊं ऐसा क्यों, मम्मी रहती इसके अंदर। तुम्हें बताऊं ऐसा क्यों, मम्मी रहती इसके